सनो सनो, आज हमारे पक्षी गांव की बहुत बड़ी मीटिंग है। अरे फिर से मीटिंग? पिछली बार तो सिर्फ चाय पी थी। आज नियम बनेगा, जो दाना उड़ाएगा वही साफ करेगा। बाबा, दाना तो अपने आप गिर गया। नेताजी हार गए। ठीक है, नेता भी सफाई करेगा। हमारा नीता सबसे फनी है। पक्षी गांव जिंदाबाद।